तेलंगाना देखिए न्यूज में आप तमाम का खैर मकदम में बढ़ते हैं खबर के जानिब। आज सुबह अंकुशापुर गटकेसर के करीब सुबह 6:10 पर गोदावरी एक्सप्रेस डीरेल हो गई। बताया गया कि एक गाड़ी पटरियों से उतर गई। जिस वक्त पटरियों से गाड़ी उतरी उस वक्त गाड़ी की स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर बताई गई। इस सिलसिले में मजीद तफसीलात निकलकर सामने आई। बताया गया कि 500 मीटर के करीब ये ट्रेन का एक्सीडेंट डीरेल होने के बाद होते बच गया। इस सिलसिले में 2 इलेक्ट्रिक पोल्स के डैमेज होने की इत्तला मौसूल हुई है, जबकि 450 मीटर के करीब ट्रैक को भी नुकसान पहुंचा है। ये हादसे में तकरीबन 6 बोगीज पटरियों से उतर गई। तमाम तर तफसीलात से रेलवे जीएम अरुण कुमार ने वाकिफ करवाते बताया कि मेडिकल स्टाफ सिकंदराबाद से पहुंच चुका है और सीएनबीडब्ल्यू इंजीनियरिंग और दूसरा स्टाफ भी ट्रैक की मरम्मत के लिए पहुंच चुका है, जो कि आज रात 10 बजे तक मुकम्मल कर लिया जाएगा और ये ट्रैक दूसरी गाड़ियों के लिए भी चालू हो जाएगा। अगर अभी तक आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी कर लें। आलमी मुल्की रियासती मुकामी खबरों के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल तेलंगाना दक्कन न्यूज़। Which was running from Visakhapatnam to Hyderabad. It got derailed in the morning at 6:10 hours, and 6 coaches have derailed, and the remaining front portion of 16 coaches was on track. And after the derailment, we accommodated the passengers of the affected coaches into the front coaches, and that front coaches have been moved as a train, and it has reached Hyderabad. And at Secunderabad, our team of medical doctors interacted with the passengers, and all of them have reported there is no injury. कितना मीटर से डैमेज हो सकता है? ट्रैक करीब 400 to 450 मीटर डैमेज हुआ है। कॉज इज अंडर इन्वेस्टिगेशन। कॉज वी हैव टू फर्स्ट प्रायोरिटी ऑयल लीक नहीं ऐसा कोई रूमर नहीं है। मतलब दैट्स ए रूमर इफ इट इज देयर, मतलब देयर इज नो नथिंग लाइक ऑयल लीकेज और एनीथिंग। उसका फ़ायदा यही है कि देखिए कोई कैप्साइज नहीं हुआ कोई भी। ऑल आर इन स्टैंडिंग कंडीशन ओनली, डिरेल बट इन स्टैंडिंग कंडीशन ओनली। कितना करंट पोस्ट कितना? 2 पोस्ट डैमेज हुआ, एक बैंड हुआ था, एक पूरा अप्रूट हो गया। भाई 10 o'clock 10 PM by 10 PM will be in a position to restore the traffic. टाइमिंग कितना? 10 PM 10 PM? नो माने एक्सीडेंट हुआ टाइम 6:10 AM बता रहे। ट्रेन was running at 100 km/h.